जनपद हापुड़ के थाना देहात क्षेत्र के कोटला सादात के पास 45 वर्षीय एक व्यक्ति ट्रेन की चपेट में आकर गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे आनंद फानन में अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती कराया, जहां से उसे मेरठ के लिए रेफर कर दिया है। घायल की हालत गंभीर बताई जा रही है। जानकारी के अनुसार 45 वर्षीय संजय पुत्र सोदान निवासी नगला बाग वाला कुचेसर बीवी नगर बुलंदशहर जनपद हापुड़ में मजदूरी कर अपने परिवार का पालन पोषण करता था, जो कि हापुड़ व आसपास के इलाके में मजदूरी करता था। बताया जा रहा है कि वह अक्सर कोटला सादात स्थित एक मकान में रुक जाता था। मामला गुरुवार की सुबह का है, जब संजय जैसे ही कोटला सादात के पास स्थित रेलवे ट्रैक पर पहुंचा तो वह ट्रेन की चपेट में आकर घायल हो गया, जिसे आनंद फानन में अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती कराया, जहाँ से उसकी गंभीर हालत को देखते हुए चिकित्सकों ने उसे मेरठ के लिए रेफर कर दिया है।